ये भयानक तस्वीरें महाकुंभ से आई हैं, जहां शास्त्री ब्रिज के पास सेक्टर 19 में गीता प्रेस के कैंप में भयंकर आग लग गई और गीता प्रेस के 180 कॉटेज आग में जलकर खाक हो गए। जहां हमने बाउंड्री लगाई है उस तरफ से वो अग्नि की कोई चीज हमारी इस तरफ आई और फिर वो चिंगारी बन करके धीरे धीरे करते हुए हमारे सारे खत्म हो गए कॉटेज, कुछ भी नहीं बचा। श्रद्धालु सत्येंद्र सिंह ने आंखों देखा हाल बताया। कहा जैसे ही वो स्नान करके निकले तभी